तो बस सुपर माइंड तो आज हम डू दैट वर्क। आज हम लोग मिशन करने वाले हैं। हम लोग जाने वाले हैं ज़ॉम्बी को मारने और मिलिट्री बेस में। मिलिट्री बेस में हम लोग हेलीकॉप्टर लेंगे। हेलीकॉप्टर के लिए चलते हैं नंबर लेने से आगे ऑर्डर करके उससे चलते हैं। तो बाइक ऑर्डर करते हैं एंड बाइक आ गई। भूल रही है क्या हो रहा है भाई? तेरा फूल रख लिया भाई साहब। कूल है भाई क्या? चलो जल्दी चलते भाई, लड़ते हैं ज़ॉम्बी से। इसके लास्ट में आएंगे मिलिट्री बेस में हेलीकॉप्टर में ये भाई। आगे हम लोग ज़ॉम्बी बेस की तरफ, जैसे ज़ॉम्बी निकलने वाले हैं जल्दी चलते हैं अंदर। अब बटन दबा के आते हैं, हाथ में डर लगते हैं। पहले भागो ऐसे, भागो जल्दी। गाइस हम लोग बहुत जल्दी चल रहे हैं। अब इनको बॉम्ब से और इनकी बम से ये डाल दे। खुद से पढ़ करना है कितना था चापड़ लगता है आने जा रहे हैं। जल्दी चल भाई सब सारे बहुत सारे प्लीज एम कर और टेक। जल्दी गिर गया, जल्दी कर। क्या हो रहा तू कहाँ से मैं सस्ता मसा करके यार घर से ले चलिए
क्या है ये? क्या है? क्या है? हट। क्या हो गया? कुछ किया मैंने तो जल्दी अभी हमें जाना है। वैसे मेरी बाइक का कहाँ गई? अब हम जाना मिलिट्री बेस में। वहाँ से हमें हेलीकॉप्टर। जल्दी चलो। अरे क्या सोची कर दो पैर्स बढ़ते क्या बना दिया? क्या ये क्या बन गया? नया स्टाइल पे क्या क्या ये? अरे बाय बाय गाइस एक कहाँ से आ रहा है? घोस्ट कार कहाँ से आ रहा है? ऊपर से गाइस घोस्ट कार है। जल्दी चलो उसके पीछे जल्दी। ये देखो घोस्ट कार है वहाँ पर ऐसे जा रही है गाइस। घोस्ट कार जा रही। मार इसको। गिर गया। क्या है ये घोस्ट कार की? इसको दवा करना पड़ेगा। आपने देखा मिस्ट्री भी नहीं ढूंढ रहा था बस पीछे पुलिस यार अभी पुलिस वॉर करनी पड़ेगी। पुलिस वॉर करने वाले इसके बाद जल्दी चलो इसके ऊपर। एक दो तीन वायलेंस नहीं करना है। जल्दी चलते फिर रात होने वाली है यार। कोई टेंशन ही नहीं। हो गया। चलो जल्दी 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 चल जल्दी जल्दी। भाई साहब मुझे चैलेंज भी रिकमेंड करो। दो टाइम में बहुत सारे चैलेंजेस करना है मुझे। आप कमेंट करो चैलेंजेस बहुत सारे वो मेरे वो भी वीडियो में लाऊंगा। 5 चैलेंज जो सबसे बेस्ट 5 चैलेंज है मैं उसको चुनूँगा और नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा। चलो जल्दी कोई तो लिफ्ट देने के लिए तो भाई लिफ्ट दे तो भाई अंकल जाने का धीरे से रुक के चला गया भाई। कौन है अंकल लिफ्ट दे। अरे आ गया भी ना पीछे भी है गाड़ियाँ वहाँ से लेता जल्दी। ये कौन सी कार है? ये कौन सी कार है भाई? क्या हो क्या रहे?
सोच के कौन है तो मनी बैंक वाला गाड़ी हमेशा क्यों ठोकते हैं? जल्दी चलते हैं। तो क्या वो क्या ड्राइवर लेके चलो अंदर, चलो जल्दी। गाइस ऊपर चलो, ऊपर चलो, बैठो गाइस, बैठो इसके अंदर। चल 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 जल्दी चल, बढ़िया भाई निशान, बढ़िया। घर के पीछे रख दी, इसको सेव ही नहीं रखती। जैसे इसको सेव किया तो धीरे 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 फटाफट फटाफट फटाफट। तो मैंने लाया था चैलेंज हो गया इसमें चीटिंग कुछ नहीं। क्यों होता है ऐसा? क्यों होता है ऐसा भाई? मेरा कुछ मदद करो क्या? तो भाई जा अंकल ठोका कि क्या हुआ? अंकल ठोका बेचारे को। मरे हुए फिर भी उनको ठोकर हो गया हमारा पूरा दोनों चैलेंज कंप्लीट। तो अभी अब तक के लिए मैं गई अभी के लिए बाय बाय, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।